अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल खापा। और आज हम आपको बनाना सिखा रहे हैं चिकन लौकी का सालन। और बहुत बेसिक सी रेसिपी है और बहुत मज़े की बनती है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास हाफ़ के जी चिकन है। इसको मैंने धो के रख लिया है। और हाफ़ के जी मेरे पास लौकी है। इसको मैंने छील के काट के और पानी में भिगो के इस तरह से रखा है। अगर पानी में नहीं भिगोते तो ये काली हो जाती है। इसके साथ ही हमारे पास 2 अदद बड़े टमाटर हैं और इसको मैंने मोटा मोटा काट के रखा है। और 2 प्याज हैं मेरे पास दरमियाने साइज़ की, इसको भी मैंने स्लाइस करके रखा है। अदरक लहसुन का पेस्ट है मेरे पास, हरा धनिया और हरी मिर्च हैं। और साथ में हमारे पास मसालों में साबुत गरम मसाला है जिसमें सफ़ेद ज़ीरा, काली मिर्च, लौंग और दालचीनी के टुकड़े, 1 बड़ी इलायची और 1 तेज़पात है। और मसालों में मेरे पास 1 टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च है, 1 टीस्पून मेरे पास हल्दी है, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च है और 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर है और 1 टेबल स्पून ही मेरे पास गरम मसाला पाउडर है। और यहाँ पे मेरे पास सॉल्ट है जो हम हस्बे जायका डालेंगे। चलिए अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। और बहुत इजी और बहुत ही अच्छी रेसिपी है, होपफुली आपको पसंद आए। पहले यहाँ जो मेरे पास ये टमाटर हैं, मैं इनको इधर जो पैन गरम हो रहा है इसमें गलाऊंगी डाल के और इसको ढक के हल्की आंच पे गला लूँगी। टमाटर के बाद अब हम एक फ्राइंग पैन लेंगे और इस फ्राइंग पैन में मैं 2 टेबल स्पून ऑयल डालूंगी। देखिए ऑयल मुझे लगता है कि थोड़ा गर्म हो गया। अब मैं इसमें लौकी डालूंगी, बिल्कुल हल्की आंच पे रखूंगी। तो एक तरफ हमारे टमाटर गल रहे हैं, एक तरफ मैं इसको हल्की आंच पे रखूंगी और चिकन का मसाला तैयार करूँगी। टमाटर गल रहे हैं बहुत अच्छी तरह से, बहुत धीमी आंच पे मैं इनको बॉईल कर रही हूँ। ये बिल्कुल हाफ कप पानी डाला है, मैं पानी गलते साथ ही खुश्क हो जाएगा। हम अपनी बाकी की रेसिपी की तरफ चलते हैं। ये जो चिकन है और प्याज ये मैं ब्राउन करूँगी और दिखाऊंगी आपको कि आगे क्या करना है। ये देखिए अब हमने 4 to 5 टेबल स्पून पतीली में ऑयल डाला और इसमें प्याज डाल दी। अब ये प्याज थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन हो रही है, जब तक मैं इसको थोड़ा सा चलाऊंगी। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन करनी है इसको। लेकिन जब ये अब आपको लग रहा है कि ये अपना कलर चेंज कर चुकी है और ब्राउन होने की तरफ आ रही है, तो इस टाइम पर मैं इसमें ये जो हमने गरम मसाला साबुत निकाल के रखा है ये डाल दूँ। बहुत अलग और बहुत टेस्टी फ्लेवर आता है। आप सालन बनाते हुए इस तरह से साबुत गरम मसाला अगर प्याज के साथ या ऑयल में साबुत गरम मसाला भून के और फिर उसमें गोश्त भूनें। करते हैं लौकी को। ये देखिए ये अच्छी से पक रही है और मैं इसको थोड़ा सा चलाऊंगी। इस तरह से हाफ गोल्डन ब्राउन हो गई है, इसलिए आपको ये चिकन ऐड कर दूँगी। देखिए अब जब इसका कलर ऐसे चेंज हो गया है तो हम इसमें अपने सारे मसाले, लाल मिर्च 1 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर और 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, ये सब शामिल कर देंगे। अब जो टमाटर मैंने मैश टाइप ऑफ मैश किए हैं, ये जो टमाटर अब मैंने इस तरह से बॉईल करे थे, ये मैं इसमें डाल दूँगी। ये देखिए टमाटर अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गए हैं और ये बहुत अच्छे से भुन रही है। इसको भूनते भूनते ही मैं इसमें ये जो हमने यहाँ लौकी रखी थी फ्राई होने, ये डाल दूँगी। इसमें ऑयल थोड़ा ज़्यादा है तो मैं इतना ज़्यादा ऑयल नहीं डालूँगी, सिर्फ लौकी से निकाल के डालूँगी। अब
अभी भी लौकी पूरी गली नहीं है, कसर है इसमें, बाकी ये चिकन के साथ गली। तो हमने लौकी इसमें शामिल की है, मैं साथ ही इसमें नमक भी शामिल करूँगी। आप हल्दी ज़रूर डालें, मैं हाफ टेबल स्पून डाला हूँ। मैं बाद में चखूँगी, अगर मुझे कम लगेगा और आगे इसको चलाएँगे। अभी भी चिकन में भी कसर है, चिकन भी प्रॉपर गली नहीं है और लौकी भी थोड़ी सी कच्ची है, तो हम इसको थोड़ा पानी डाल के अब छोड़ेंगे ताकि अच्छी तरह से गल के तैयार हो। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये पक रहा है, और जब ये प्रॉपर चिकन गल जाएगी और लौकी गल जाएगी तो हम इसमें धनिया और हरी मिर्ची जो हमारे पास है वो ऐड करेंगे। ये देखिए लौकी और चिकन दोनों गल चुकी हैं, इसमें कलर भी बहुत अच्छे से आ गया है, देख सकते हैं आप, ऑयल भी आ गया है, अब अच्छी खुशबू आ रही है। अब इस वक्त मैं इसमें ये हरा धनिया और हरी मिर्चें ऐड करूँगी। हरी धनिया, बहुत अच्छी खुशबू आती है हरा धनिया और हरी मिर्चों की, इसमें मैं इसमें ऐड कर दिया। इसके साथ अब 2 मिनट में और बस दम दूंगी, इसको पकाऊंगी, उसके बाद मैं इसका चूल्हा बंद करके सर्व करूंगी। ये देखिए कितना अच्छा सा इसका कलर आ गया और ये तैयार है बिल्कुल। और ज़रूर बनाएं, अपनी फैमिली को खिलाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करते हुए बेल का बटन ज़रूर दबाइए। नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।